is serving the society. Father Amit Kumar ji is giving as far as agriculture is concerned and rural development is concerned. NABARD is one of the best organizations in our India. Big hands for the Rupesh Kumar ji, you know you must be worried about the university meet and internship. Just nearby you, Bhenda is going to be the chairman of that organization. And he can help a lot, because if you talk about the education, diploma education, you have government polytechnic, any technical institution in Bihar, we are simply imparting more and more theoretical knowledge. And the practical knowledge, we are very few in that one, but I am observing from the three and more years from the institution. We are not able to make you so skillful. We are simply giving you practical knowledge. Some of practically we are very less in that one. Dear student, especially I am telling you, only reading is not enough, only degree is not enough if you are not skillful in that one. Your skill will be developed only when if you meet industry honestly. And there should be, you know, great thrill and excitement to get that, to achieve that. Because if you do not have a, you know, thrill and excitement to achieve that one, you can have a thrust. You must have a great thrust to achieve this, that one. Jahan cha wahan ra, kahawat. जब आपको चाहत हो जाए किसी चीज को, अगर मुझे इसको पाना है तो निश्चित रूप से आप तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड ट्राई टू डेवलप योर स्किल. हाउ इट कैन बी डेवलप? जस्ट यू मैनेज द सर्टिफिकेट फ्रॉम एनी वेयर एनी कॉर्नर. जस्ट यू मैनेज. आई हैव डन इंडस्ट्री दैट इज इन द आई थिंक सोरोसा इन द थर्ड सेमेस्टर इज ऑल्सो इन द फिफ्थ सेमेस्टर ऑल्सो. यस सर. इन द थर्ड सेम एंड फिफ्थ सेम स्टूडेंट स्पेशली आई वांट यू नो सेक्रेटरी Sahab Lokesh was telling that in a third sem student they might have, you know, online this and that, but that is not enough. Even in a, you know, fifth semester they are allowed to go outside to have an industry meet. But if you attain the industry internship training in a proper way, honestly I am talking about, just you go there. If you from the electrical engineer, you know, mechanical engineer, just you industry related to electrical and mechanical engineers. Just you, if you are electronics, you go to the where the works of electronics things are happening, and just you have a concern with such people, great people, and just you go there and to have a honest that internship courses, you will learn the skill. Suppose that if you are an electronics engineers, once your morale is disturbed, one should TV is disturbed, you will run to the middle. What kinds of engineer you are? I don't think you have a skill to teach such problems. If you intensive training have in a proper way, honestly, you will surely achieve your dream. You will be demanding. Because you are skillful. Agar kisi vyakti ko koi cheez karne aayega, usko theek karne aayega, tabhi usko koi puchega. आपके पास थ्योरी बहुत नॉलेज है लेकिन आप एक इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर हो, आप मोबाइल ठीक नहीं कर पा रहे, आप थ्योरी ठीक नहीं कर पा रहे, तो कैसा इंजीनियर? व्हाट काइंड ऑफ इंजीनियर यू आर? व्हाई? बिकॉज़ यू आर नॉट स्किलफुल, यू आर हैविंग सिंपली थ्योरेटिकल नॉलेज. तो हमारे बीच आज बारी बारी से ये अपने फॉर द बेटरमेंट ऑफ यू पीपल आई विल रिक्वेस्ट डेटा चेयरमैन रुपेश जी to may have a MU with us so we can have a better industrial training for you. You can meet the industry right from there. It is my personal request. Now I would like to give some memento. Sir, please. If चूंकि पेड़ जो है वो जान ही रहे हैं कि प्रकृति के लिए बहुत बड़ा वरदान होता है और पेड़ लगाना जो है वो बहुत ही पुण्य का काम है. तो मैं मोमेंट टोकन ऑफ मोमेंटो के रूप में पेड़ देना चाहूंगा.
Sari? Yeah, Rupesibo. स्टडी के साथ भविष्य में जो आपकी संभावनाएं हैं उसके लिए आपकी फैकल्टी जिम्मेवार है, सीरियस मोड पे वो आपके लिए काम कर रहे हैं और बहुत ही कम वक्त में वक्त निकालकर इस तरह के प्रोग्राम के लिए तैयार हुए, उसके लिए मैं उनसे तहे दिल से शुक्रगुजार हूं उनके लिए। और इस डायस पर मौजूद बाकी जो हमारे दो गेस्ट हैं माननीय रुपेश सर और माननीय अमित सर के लिए भी मैं आत्मा की अंदरूनी खुशी के साथ मैं उनको तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपना कीमती वक्त निकालकर उनका जो बिजी शेड्यूल है गवर्नमेंट का और सर का जो अपना बिजी शेड्यूल है उसमें वक्त निकालकर यहाँ पे मौजूद हुए, उनके लिए जोरदार टॉपिक हम लोग सबसे पहले जो कि आप लोग काफी वक्त से आधे घंटे से यहाँ पे मौजूद हैं, आपको इंतजार है, पिछले दो तीन दिनों से लगातार क्या प्रोग्राम होने जा रहा है उसके विषय में मैं आपको थोड़ा ब्रीफ में कोशिश करता हूं बताने की। आज मैं यहां पे मौजूद हुआ हूं भारत सरकार की डायरेक्ट बॉडी है एमएसएमई माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, उसके साथ ईडीआईआई एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो अहमदाबाद में कॉलेज है उनके साथ कोलैबोरेट करके मेरी जो संस्था है हमारी जो संस्था है समाज रचना केंद्र कॉर्पोरेशन में हमारा काम हो रहा है, हमारा प्रोग्राम इंप्लीमेंट किया जा रहा है। आज आपके बीच हम मौजूद हुए हैं एक दिन का एंटरप्रेन्योरशिप अवेयरनेस प्रोग्राम डिस्कॉल्ड ईएपी के लिए। तीन तरह के अलग अलग प्रोग्राम के लिए हम लोग अभी कार्य कर रहे हैं बिहार और झारखंड के अंदर, लगभग 79 प्रोग्राम चल रहे हैं हमारे बीच में, उसमें तीन तरह का हमारा प्रोग्राम अलग अलग शेड्यूल में है। एक प्रोग्राम है ईएपी एक दिन का अवेयरनेस प्रोग्राम जिसके तहत समाज के हर वर्ग हर समुदाय हर क्षेत्र के लोगों को एंटरप्रेन्योरशिप के लिए रोजगार के लिए प्रोत्साहित करना और उनको अवेयर करना जागरूक करने की तैयारी इस प्रोग्राम के माध्यम से हम लोग करते हैं। दूसरा जो हमारा प्रोग्राम है सर वो एक वीक का प्रोग्राम है एमडीपी प्रोग्राम मैनेजमेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम। कोई संस्था चल रही है या किसी की प्लानिंग है कुछ नया कुछ रोजगार शुरू करने का, उसको इंप्लीमेंट कैसे करेंगे, मैनेजमेंट कैसे करेंगे, उस रोजगार के लिए आप किस तरह से तैयारी करेंगे उसके लिए एक तरीका है। और तीसरा जो लगातार हमारा चल रहा है वुमेन्स आईटीआई कॉलेज के अंदर कंप्यूटर ट्रेनिंग, महिला कॉलेज के अंदर जूट बैग्स एंड गुड्स और फैशन गार्मेंट्स की ट्रेनिंग, और एक और कॉलेज है जहां हम लोग टेक्निकल में मोबाइल रिपेयरिंग की कोर्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट डेढ़ महीने का हम लोग करवा रहे हैं। तो आप ये बात जानिए कि भारत सरकार ऐसा क्यों कर रही है कि आपके ट्रेनिंग के साथ आप जो ट्रेनिंग दे रहे हैं इसके अलावा वोकेशनल चीजों के पीछे क्यों फोकस कर रही है, उसका रीजन क्या है ये जानिए। देखिए
इस पूरे प्रोग्राम के अंत में मैं एक बार दोबारा आपसे मिलूंगा और हम लोग एक क्वेश्चनायर सेशन करेंगे। स्पेशली इसलिए रखा गया है, हम लोग अपनी अपनी बातें आपको कहेंगे, अपने विचार आपके पास रखेंगे, लेकिन आपके विचार, आपके मन के जो आइडियाज हैं, जो कुछ क्वेश्चन होंगे ना, वो हम लोग रूबरू करेंगे। 10-15 मिनट का सेशन वो रखेंगे हम लोग लास्ट में। तो आज इस प्रोग्राम को यहाँ पे रखने का केवल एक मुख्य कारण यह है कि आप सभी स्टूडेंट जो भी डिप्लोमा होल्डर होने वाले हैं, केवल डिग्री आपके हाथ में आ जाएगी तो नौकरी आपको नहीं मिलेगी, आप समझ लीजिए। Am I right or wrong, sir? पेपर इज जस्ट अ पेपर। नौकरी आपको केवल पेपर नहीं मिला सकता, आपको आपकी स्किल, आपका अपना पीडी प्रेजेंटेटिव डेवलपमेंट वाला सिस्टम, कम्युनिकेशन स्किल और बाकी डायनेमिक ग्रोथ से जुड़ा हुआ जो स्किल है, वही आपको नौकरी दिलवाएगी। अभी इस वक्त दो ऐसे लोग आपके पास मौजूद हैं जो खुद एक सक्सेस एंटरप्रेन्योर हैं। मैं अपने विषय में नहीं बोलूंगा, लेकिन सर हमारे साथ जो बैठे हुए सर, इनका खुद का अपना कारोबार है मसाले का, पंजाबी मसाला करके भी खुद की फैक्ट्री है। मैं इनको आमंत्रित करने वाला हूँ, वो अपने विषय में बताएंगे कि उनकी जिंदगी में कैसे कैसे समस्याएं हुई और किस तरीके से आज यहां तक मौजूद है कि पूरी इंडस्ट्री के आज वो चेयरमैन है। तो आप समझ सकते हैं कि स्वरोजगार कितनी बड़ी चीज है। टेक्निकल, मैं इसलिए प्रमोट पॉलिटेक्निक कॉलेज के स्टूडेंट को, ये जो टेक्निकल हैंड है उनको क्यों प्रमोट कर रहा हूं, उसका वजह ये है कि जो टेक्निकल से जुड़े हुए जो भी छात्र होते हैं, जिनका स्ट्रांग एरिया टेक्निकल फील्ड होता है, वो अपनी इंडस्ट्री में या जो भी वो रोजगार करेंगे उसमें माइक्रो लेवल तक उनकी दृष्टि पहुंचेगी। सपोज आप कोई बड़ा सा फैक्ट्री सेटअप कर रहे हैं किसी व्यवसाय के लिए, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री खोल रहे हैं, आप खुद इंजीनियर हैं, ऑनर के साथ, डायरेक्टर के साथ आप इंजीनियर भी हैं, तो आप जब किसी टेक्नीशियन को अपने फॉर्म में रखेंगे किसी प्रोडक्शन के लिए, तो आपको बेवकूफ नहीं बना पाएगा, बिकॉज यू आर एकेडमिकली यू आर एजुकेटेड अबाउट दिस फील्ड, राइट और रॉन्ग? सो ये मेरा क्वेश्चन है। अब मैं एक चीज बताता हूँ आपको, आप लोग संभावनाएं, सरकार कह रही है कि हर साल 10 लाख से भी ज्यादा ऐसे लोग, या एक आंकड़ा ऐसा है जहां हर साल इंजीनियर डॉक्टर्स तैयार हो रहे हैं, लेकिन कितने परसेंट बच्चों को, कितने परसेंट स्टूडेंट को सरकारी नौकरी मिल रही है? 1%, जो बहुत कम है। 99% का क्या होगा? बिल्कुल उसी और जो रास्ता खुल रहा है ना, जिसके लिए मैं यहां पर मौजूद हुआ, वो रास्ता वही है। 99% जो छात्र है ना, उनके लिए बहुत सारी संभावनाएं हैं, और जो लोग एक बार जॉब ले लिए, अगले 40-45-50 साल तक वो अपने फील्ड में रिजर्व है, राइट? उनके ग्रोथ के बारे में आप उनसे मिलिए, उनसे पूछिए कितना उनका ग्रोथ हो पा रहा है। मैं बिलीव करता हूं पर्सनली डायनेमिक ग्रोथ के लिए सिर्फ एक दिशा में आपका ग्रोथ मुझे भी लगता सिर्फ सही है। आपका विजन डायनेमिक होना चाहिए, चहुमुखी होना चाहिए। सर मैं आज से 3-4 दिन पहले जब यहां पर विजिट किया छात्रों से, तो मुझे देखकर बहुत खुशी हुई कि पॉलिटेक्निक के जो स्टूडेंट हैं, अभी नॉर्मली ये लोग टेक्निकल फील्ड में इतना टाइम देते हैं, लेकिन इसके अलावा वोकेशनल चीजों में, आज के संसर्ग में आज की जो आवश्यकता है उसके आधार पर भी इनका इंटरेस्ट मैंने देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा। कुछ ऐसे स्टूडेंट थे जो कि वेबसाइट डिजाइन कर रहे थे, कि कौन थे वो? प्लीज हैंड्स, रेज योर हैंड्स, राइट, वेरी गुड। सो वेबसाइट डिजाइन है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए कुछ नई तैयारी है, कुछ लोग कोडिंग के ऊपर से काम कर रहे हैं, खुद के सॉफ्टवेयर लॉन्च करने की बात हो रही थी, कुछ बच्चों को मैंने देखा कि वो लोग ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के ऊपर काम कर रहे हैं, लाइक खुद के अपने डिजाइन किए हुए कार की तैयारी। तो मैं तो पहले सबसे पहले वैसे माइंड को सैल्यूट करता हूं, उनके लिए तालियां बजाइए। मेरा बस एक ही मानना है कि एकेडमिक्स आप स्टडी कर रहे हैं, लोग मैट्रिक, इंटर, बीए, ग्रेजुएशन करके आगे बढ़ते हैं, लेकिन जिंदगी के उस मोड़ पे जब आप रिटायर हो जाएंगे, तब आपको आपका जो आपका हुनर है वो आपको जिंदा रखेगा। आप जिंदगी भर वो काम कर सकते हैं जिस काम में आपको मजा आता है। तो इसी दौरान, एकेडमिक्स के दौरान जो आगे का संघर्ष, पढ़ाई के बाद जो आपका शुरू होगा,
इंडस्ट्री के साथ जुड़ने के बाद उसी दौरान आप ये ढूंढिए आपका इंटरेस्ट किसमें है, उस इंटरेस्ट के पीछे काम करिए, लगातार देखिए सोशल मीडिया है, प्लेटफॉर्म है, कितनी सारी चीजें हैं उस पर मूव करिए। और मैं माननीय रूपेश सर यहाँ पे मौजूद हैं, अमित सर मौजूद हैं नबार्ड से, आपको नबार्ड की मैं जानकारी देता हूँ, नबार्ड के बारे में कौन कौन जान रहे हैं, हाथ खड़े करें। यस सर, नबार्ड अभी जान रहे हैं, राइट। सो नबार्ड इंडिया की एक ऐसी बॉडी है, गवर्नमेंट बॉडी, जो एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट के लिए फंडिंग का काम करती है। अभी कुछ देर पहले ही बात हुई है, सर अमित सर यहाँ पे आए और प्रिंसिपल सर से बात कर रहे थे वो, कि क्या ऐसी कोई संभावना है कि आप जो छात्र हैं उनके लिए अलग से वोकेशनल ट्रेनिंग की बात करी जाए। जो आपका एकेडमिक्स चल रहा है वो तो है ही, कितना अच्छा हो कि आप कोई मशीन ठीक कर रहे हैं या आप किसी बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन की पढ़ाई कर रहे हैं, उसके अलावा कुछ महिलाओं को केक बनाना सिखाया जाए, कुछ महिलाओं को टेक्निकल कुछ और चीजें, कुछ ऐसे लड़के हैं जिनको वेबसाइट डिजाइनिंग के लिए अलग से कुछ ट्रेनिंग दी जाए, आनंद आएगा, इंटरेस्ट जगेगा। कोशिश यही है, एकेडमिक्स के बाद आपके इंटरेस्ट किस फील्ड में है उसको आप पहचान लें। जिस दिन आप पहचान लोगे, आपके जीवन के जीने का स्टाइल बदल जाएगा, लोगों को देखने का जो आपका नजरिया है वो सब बदल जाएगा। ज्यादा मैं बात नहीं करूंगा, मैं आज मौजूद हूं जैसे कि आपको मोटिवेट करने के लिए, एंटरप्रेन्योरशिप के लिए। मेरा ये पर्सनली मानना है कि एकेडमिक्स तो एक ऐसी सीढ़ी है जो आपको उस तक पहुंचाती है, बिना एजुकेशन के आप बहुत ज्यादा डेवलप करेंगे इसकी गारंटी नहीं है, वो एक पहला पार्ट जरूर है, उसके बगैर आप नहीं कर सकते, वो कंप्लीट करिए, लेकिन आगे की जो तैयारी है वो आपके इंटरेस्ट और आपका जो खुद का अपना एक हुनर होगा, जो आपके बोलचाल की भाषा है, शैली है, कम्युनिकेशन स्किल है, पर्सनैलिटी है, लोगों तक पहुंचने का एक तरीका है, आवाज, अल्फाज और अंदाज, ये तीन तरीके होते हैं सर। इन तीन तरीकों से आप किसी भी सेक्टर में कहीं पर भी बेहतर अपने आप को शो कर सकते हो अपने प्रेजेंटेशन के जरिए, तो वहां तक पहुंचे। एंटरप्रेन्योरशिप के जरिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आपके इंटरेस्ट के आधार पर जिस फील्ड में ऑप्शंस खुले हुए हैं उस फील्ड में आपको लेकर जाए। बहुत सारे ऐसे बिजनेस हैं जो बहुत कम अमाउंट में स्टार्ट होते हैं, बहुत सारे ऐसे बिजनेस हैं जो विदाउट अमाउंट लगे हुए फ्रीलांसिंग के जरिए जो आपको आता है उसके जरिए काम होता है। कितने लोग फ्रीलांसिंग जान रहे हैं, जरा मुझे हाथ खड़े करके बताएंगे। यस राइट, फ्रीलांसिंग राइट, सबने बताया है इसके बारे में। तो आपके पास अगर स्किल है, आप स्किल हो तो फ्रीलांसिंग कर सकते हो फ्रॉम योर होम, आप अपना सर्विस इंडिविजुअल किसी के पास दे सकते हो, पहला। दूसरा, जब आप रेगुलराइज बेस पे किसी बड़े प्रोजेक्ट के लिए काम करें या छोटे प्रोजेक्ट के लिए काम करें, उसमें जब आपको अमाउंट, लोन या पैसे की पड़ेगी, उसके लिए भी भारत सरकार की बहुत सारी नीतियां हैं, बिहार सरकार की बहुत सारी नीतियां हैं, उस पे जा करके आप जैसे स्टूडेंट को के लिए बहुत सारी संभावनाएं हैं। आप उसके बारे में पढ़ें, उसकी जानकारी विस्तार में मैं दे सकता हूं क्योंकि कम है सर के पास, वक्त भी कम है। उसके लिए मैं कोशिश करूंगा सर कि एक नया सेशन ऑर्गेनाइज करूं जिसमें कि बच्चों के लिए स्कीम बेस्ड जो हमारा डिटेल है वो डिस्कस करेंगे। तो सर आपने मुझे मौका दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं मंच पे माननीय रूपेश सर को आमंत्रित करना चाहता हूं, इनके लिए जोरदार ताली स्वागत। सर को यहाँ पे इनवाइट करने का मुख्य मकसद है, सर डायरेक्ट इन्वॉल्व है इंडस्ट्रीज से, उनके चेयरमैन हैं, तो आपके लिए फ्यूचर में बहुत अच्छा कर पाए। सर के लिए तालियों के साथ अमित सर और सभी यहाँ पर उपस्थित
पॉलिटेक्निक के टीचर और स्टूडेंट, आज समाज रचना केंद्र जो भारत सरकार की एमएसएमई से कोलैबोरेट करके और आज एक बहुत अच्छा प्रोग्राम कर रही है कि आप लोगों को जागरूक किया जाए इंटरप्रेन्योरशिप के बारे में। इंटरप्रेन्योरशिप क्या है ये समझने की जरूरत है। मैं सबसे पहले अपने बारे में बताना चाहूंगा, मेरा नाम जिन्होंने बताया है आपको, मैं भी आप लोगों के बीच से उठकर यहां तक पहुंचा हूं। यहां जितने बच्चे हैं वो मैक्सिमम गांव से आए होंगे, बहुत कम शहर से होंगे, और बहुतों के पास साइकिल नहीं होगी, बाइक नहीं होगी। मैं भी वहीं से उठ के आया, मेरे पास भी साइकिल नहीं थी, कोई बाइक नहीं थी, और वहां से उठकर मैं यहां तक आपके बीच आया हूं जो आपको कुछ मार्गदर्शन दे सकूं। इंटरप्रेन्योरशिप यही करता है कि आपको वहां से उठा के और ऊपर आपको ले जाने का काम करता है। आदमी जिंदगी तीन तरीकों से जीता है, एक हम जैसे हैं चलने दो जिंदगी कट जाएगी, एक जो कुछ हमको अपने जिंदगी के लिए बेहतर करना है, और एक है कि नहीं, ये जिंदगी हमको मिली है, इस जिंदगी में हमको कुछ ऐसा करके जाना है जो हमारे हमारी कई पुश्तें हमको याद रखे। तो आप एक 90% आदमी अपने बिहार में जो आम जिंदगी जीते हैं, 5-7% ऐसे लोग हैं जो कुछ अच्छा करते हैं, गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, कोई कुछ बिजनेस कर लिए, कुछ अलग लीग से हटके कुछ काम करते हैं, लेकिन 100 में से मात्र एक लोग ऐसे हैं जो ऐसा काम करते हैं जो कई पुस्तों तक उनको लोग और पूरा उनका समाज उनको याद रखता है। सबके गांव घर में ऐसे लोग होंगे। तो इंटरप्रेन्योरशिप वो 1% लोगों में आता है जो आपको कुछ अच्छा करता है, अच्छा मार्गदर्शन देता है, आप आगे बढ़ने का जो आपका जज्बा है वो डेवलप करता है, जो आपको समाज से एक अलग लेके जाए, समाज में एक अलग आपका पहचान बनाए। यहां पर बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो कुछ बिजनेस करने का सोच रहे होंगे। अभी विपुल जी बता रहे थे कि एक सपना जो हम लोग पॉलिटेक्निक किए होंगे तो मैक्सिमम लोगों का सपना होगा हमको गवर्नमेंट जॉब मिल जाए, राइट? गवर्नमेंट जॉब में देखिए दो चीजें मैं थोड़ा सा डिफरेंस कराना चाहूंगा। गवर्नमेंट जॉब में आपको कितने परसेंट लोगों का ये होगा सिलेक्शन होगा, सर के पास आंकड़ा होगा कितने परसेंट लोग सर पॉलिटेक्निक से जो पास आउट होते हैं वो गवर्नमेंट जॉब में जाते हैं? बहुत कम जाते हैं, वो जाते हैं तो 3-4 साल 5 साल के बाद जाते हैं। वही उसी चीज पर मैं बता रहा हूँ, 1-2% होंगे सर। 1% लोग, यानी 100 में से 99 बच्चे जो है वो गवर्नमेंट जॉब के पीछे भागते हैं, राइट? कितने साल लगते हैं गवर्नमेंट जॉब करने? पॉलिटेक्निक के बाद आप कितना दिन तैयारी करते हैं? आप हर एक बच्चा कम से कम घर से 15-20 हजार रुपया महीना लेता है, साल का 2.5 लाख रुपया लेता है, और 5 साल कम से कम तैयारी करता है 12.5-15 लाख रुपया। अगर 5 साल उसको कैलकुलेट करें इंटरेस्ट से तो लगभग 16-17 लाख रुपया आप घर से लेते हैं, और जब 17 लाख रुपया बच्चा खर्च करता है तब जाके 1% बच्चा मात्र गवर्नमेंट जॉब पाता है, सही है? और गवर्नमेंट जॉब पाने के बाद उसका लाइफ क्या होता है जरा उस ओर आप देखें। वो एक अपना जिंदगी पूरे जिंदगी एक सैलरी के बेसिस पर पूरे जिंदगी काट के आराम से 60 साल में रिटायर होकर चलाता है, यही है उनका लाइफ। और उसके विपरीत अगर आप इंटरप्रेन्योरशिप में देखें तो वो अपने लाइफ को कैसे स्टार्ट करेंगे इसके बारे में मैं आपको बताता हूं। वो पैसा आज आप घर से लेना बंद कर दीजिए, अगर आपको इंटरप्रेन्योर बनना है तो आप सबसे पहले जितने दिन इस कॉलेज में है आप कोई एक सपना देखिए। सबसे पहले स्टार्ट होता है सपना से कि हमको करना क्या है। जब आप ये अपने अंदर विचार लाएंगे कि हमको कुछ करना है, कुछ भी,
जो आपके मन में जिस चीज में इंटरेस्ट हो उस चीज के बारे में आप सपना देखना शुरू कीजिए और उसके बारे में जानकारी ले, उस सब्जेक्ट पर जो लोग सक्सेस हैं उनका उनके बारे में स्टोरी पढ़िए। आपको विश्वास नहीं होगा कि जितने लोग किसी भी सेक्टर में सफल हुए हैं वो जीरो से हीरो बने। कोई भी आदमी जो हीरो रहा है वो हीरो नहीं बना। आज अगर आप, मैं मसाला फैक्ट्री मैं चला रहा हूं, जब मसाला और सोयाबीन का मैं काम करता हूं, जब आप देखेंगे तो जब हम इस पर रीड किए तो ये देखिए एमडीएच का नाम सब लोग जानते होंगे, सब लोग घर में। वो आदमी दिल्ली में तांगा चलाता था और उसके चाचा की मसाले की होलसेल की कंपनी थी हिमाचल में सर। वो डेथ कर गए और वो मसाला का कंपनी वो टेक ओवर करके और शुरू किए। आज वो पूरे वर्ल्ड में मसाला सप्लाई करते हैं। आप ऐसा नहीं है कि कोई आदमी बहुत पढ़ लिख के बहुत कुछ कर सकता है, ये भी चीज नहीं। किसी के पास बहुत ज्यादा पैसा है वो कुछ कर सकता है, ऐसा भी नहीं। जीरो से ही आपको कहीं ना कहीं रुकना पड़ेगा। हर दुकान में अभी नंदनी मसाला मिल रहा है, मैक्सिमम लोग यूज करते होंगे। उनके बारे में जब आप देखेंगे तो बैंक के कलेक्शन एजेंट थे और आज उनका करोड़ों का बिजनेस है। और एक सफल उद्यमी में पूर्णिया में उनका नाम आता है। मैं एक किसान का बेटा, मेरे फादर आर्मी में थे, किसान से जुड़ा हुआ, मेरे पूरे परिवार में कोई भी आदमी बिजनेस को दूर दूर तक नहीं जानता था। सपना था कुछ अच्छा करना। फादर बोले, आर्मी में थे, बोले तुम्हारा मैथमेटिक्स अच्छा है, तुम आर्मी में चले जाओ, अफसर बन जाओगे, वहां तुम्हारा जिंदगी कट जाएगा। लेकिन मेरे अंदर था कि नहीं, हमको जॉब करना ही नहीं। आपको विश्वास नहीं होगा, कॉलेज का मुंह हम नहीं देखे। पढ़ाई किए हैं लेकिन कॉलेज का मुंह हम नहीं देखे, एक क्लास हम अटेंड नहीं किए, क्योंकि हमको ये चीज था कि हमको कुछ अच्छा करना है। और पैसा भी बाधक नहीं आता। मेरे फादर ने हमको एक रुपया नहीं दिया था बिजनेस करने से पहले। हम जब बिजनेस स्टार्ट किए तो सबसे पहले हमने आपको कहा कि एक सपना देखिए, उस सपने को कैसे पूरा करना है उसके बारे में पढ़िए। आपकी मेरी इच्छा थी, मैं अपने बारे में बताता हूं। सबसे पहले जब कोई चीज को बेचना होता है तो उसके लिए जरूरी होता है कि मार्केटिंग स्किल हो। अगर हम बेचना चाहते हैं कोई चीज, हमको कोई भी चीज प्रोडक्शन करना था तो सबसे पहले मार्केटिंग स्किल सीखना था। आपको विश्वास नहीं होगा, 400-500 रुपया महीना पर 5 साल तक हम ऑल ओवर इंडिया घूम के मार्केटिंग सीखे। 2001 में हम इंटर पास किए थे और इंटर पास करने के बाद हम इंटर का रिजल्ट आया था और हम घर छोड़ दिए थे, ये हमको कुछ अलग करना है, नहीं तो फादर मदर हमारे जो है वो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट जॉब में हमको कहेंगे तुम उसका तैयारी करो, ये करो, वो करो। हम वो नहीं करके घर छोड़ दिए और 18 मार्च 2001 से आज तक हमने अपने फादर से एक गंजी नहीं लिया और वो 500 रुपया। 5 साल तक काम किए ऑल ओवर इंडिया में और एक मार्केटिंग नेटवर्क कंपनी में हमने काम किया। वहां पर पहले इंडिया को समझा, मतलब क्या है दुनिया, क्या है, और वो सीखने के बाद पहला जॉब मेरा लगा था रिलायंस में एज ए मैनेजर 2006 में। वहां पर लगभग मेरी सैलरी जो 500 रुपया महीना से स्टार्ट किए थे, वहां पर लगभग सैलरी था मेरा 35,000 रुपया और इंसेंटिव वगैरह मिला के लगभग 1,00,000 रुपया महीना 2006-07 में कमाते थे। मेरे पास इतना नॉलेज हो चुका, कहता है ना यार इतना अपने आप को टैलेंटेड बना लो कि पैसा तुम्हारे पीछे झक मार के आए। 2 साल नौकरी करने के बाद मेरी फिर इच्छा नहीं हुई कि हमको नौकरी करना है और उस नौकरी को त्याग करके हम, उस समय माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी काफी उद्योग को बढ़ावा देने के लिए काम कर रहे थे, उनका पढ़ते थे। और जब अभी मैंने नंदनी मसाला का नाम लिया, उनके यहाँ रेडू मतलब काफी पढ़ रहा था और इतना ज्यादा वो अच्छा राइज कर चुके थे कि कई लोग उनके पीछे थे, तो वो इंस्पायर किया हमको कि मसाला फैक्ट्री खोलना चाहिए, उसमें कमाई ये सोच के। और मसाला फैक्ट्री खोलना है लेकिन फैक्ट्री में मशीनरी क्या लगती है ये हमको पता नहीं। जैसे आप यहां पढ़ने चले आए और एबीसीडी आपको लिखने नहीं आता,
उस जगह से हम फैक्ट्री का शुरुआत किए, और जब फैक्ट्री फर्स्ट में जब फैक्ट्री लगाने आए पैसा नहीं है क्या करें, कुछ दोस्त लोग थे उनसे कुछ कर्ज लिए, और कर्ज लेके प्रधान अभी गवर्नमेंट बहुत सारा स्कीम चला रहा है, अब उस समय मात्र एकमात्र स्कीम था पीएमजीटी प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम, उसके तहत बिहार सरकार के उद्योग विभाग से हमारा प्रोजेक्ट पास होता है और बैंक हमको 24 लाख रुपया का लोन देती है 2012, और 10 दिसंबर 2012 को हम अपना फैक्ट्री चालू किए थे। आज 10 साल हो रहा है, 10 साल में वो जो 25 लाख रुपया का लोन था वो आज बढ़ के 2.5 करोड़ रुपए का लोन बैंक हमको दी हुई है, और मेरा करोड़ों में और आज हम अपने समाज में जहां की मेरा कोई अस्तित्व नहीं था, अपने समाज में जब हम सहरसा मधेपुरा कहीं कहीं जाते हैं जिनको हम नहीं भी पहचानते वो लोग जानते हैं कि रूपेश सिंह मसाला फैक्ट्री वाला, यानी आज मेरे समाज में हमको लोग एक प्रतिष्ठा के नजर से देखते हैं। और साथ ही हम अपना डेवलप किए, मेरे दोनों भाई आज एक अच्छे सफल बिजनेसमैन है, हम बिजनेस में फर्स्ट आए वो लोग को भी लाए, यानी हम तो सुधरे अपने दोनों भाइयों को भी सुधारे, अगर वो लोग जॉब में रहते तो जो आज हम सपना दे मतलब जो आज हम हैं वो नहीं रहते। तो सबसे पहले अपने अंदर एंटरप्रेन्योरशिप डेवलप कीजिए, एक सपना देखिए हमको करना क्या, और अगर आप सपना देखेंगे उसके बारे में अध्ययन करेंगे तो ये जरूर है कि कुछ न कुछ अच्छा आपके लाइफ में होगा, कुछ अलग हटके होगा। आज आपके समाज में यहाँ पर सर एक अपने लाइन इंडस्ट्री ठीक है, वो भी आपके मेरी जो जानकारी है उस हिसाब से पॉलिटेक्निक किए हुए थे, वो चाहते उस समय कहीं ना कहीं उनको गवर्नमेंट जॉब हो जाता, और आज वो गवर्नमेंट जॉब नहीं करके आज वो बहुत अच्छे व्यवसायी है अपने सर के, बहुत अच्छे मतलब टॉप 10 में उनकी रैंकिंग आती है, गिनती आती है, आपके बीच से निकले हुए पॉलिटेक्निक किए हुए लोग कर सकते हैं, आप वो रोज टेक्निकल नॉलेज मिलता है, आप उस क्षेत्र में आगे बढ़िए और हमको लगता है कि कुछ अच्छा कर गुजरिएगा, सपना देखिए उस पर अमल कीजिए, लिखिए और जिस चीज में जाना है उसके लिए थोड़ा जानकारी हासिल कीजिए, पढ़िए जरूर अच्छा होगा। कितने लोग हैं जो एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, जब जॉब 1% लोगों का है तो सरकारी जॉब तो प्राइवेट जॉब में जाएंगे, प्राइवेट जॉब में क्या आशा करते हैं, क्या मिलेगा हम लोग को, क्या सैलरी एक्सपेक्ट करते हैं, कितना 40,000 कितने लोग बताइए, हम जानना चाहते हैं कितने लोग, 15,000-16,000 पूर्णिया में मिल जाएगा जॉब, पूर्णिया नहीं मिलेगा, कहाँ दिल्ली जाएंगे मुंबई जाएंगे कहीं ना कहीं जाएंगे। आप 10 साल बाद जो आईटी पॉलिटेक्निक किए हुए हैं उनका एवरेज सैलरी क्या, 30,000-40,000 रुपया, 30,000-40,000 रुपया में आप होंगे, आपके आपका फैमिली होगा, आप कितना रुपया बचा के लाएंगे, कर 10,000 बचा पाएंगे, नहीं बचा पाएंगे, आप जान लीजिए आज के डेट में तो आप जो नौकरी कर रहे हैं आप जो काम कर रहे हैं वो दूसरे के लिए कर रहे हैं ना, आपने अपने लिए क्या किया, आप समझिए आप कोई भी काम अगर आज आप टेक्निकल डिग्री सर लोग हैं अगर आप लोग सीख लेते हैं, जिनको भी आज मैं सर के सामने आश्वस्त करता हूं जिनको भी कोई चीज सीखना है जो पूर्णिया या इनफैक्ट बिहार में है कोई भी इंडस्ट्री, सब लोग हमको जानते हैं, अभी मैं पूरे बिहार इंडस्ट्री एसोसिएशन का कोचेयरमैन हूं, किन्हीं लोगों को कोई भी चीज सीखना है अपने एंटरप्रेन्योर बनने के लिए उनको मैं वहां से ट्रेनिंग दिलवाऊंगा, ये मैं श्योर करके 20,000 रुपया महीना कमाएंगे, अपने आप से खुश है,
यार इतना मैंने बोला है, अपने आप को बदलो, आगे बढ़ो। जब जिंदगी नीचे ही ये करना है तो क्यों हम लोग फादर मदर का पैसा इतना बर्बाद करेंगे? कुछ अच्छा करो, और हमको विश्वास है कि इसके बाद जब सर कभी बुलाएंगे तो मैं आऊंगा, देखूंगा, कुछ न कुछ लोग अच्छा जरूर करेंगे। चलिए, धन्यवाद।